ये ताबड़तोड़ टूट जाएगा। बाकी अच्छी वाली स्टडी लाइक करने को ये देखिए, ये बेस स्ट्रॉन्ग है, इसे तोड़ना कोई मामूली बात नहीं है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे एलडी अटैक, लाइटनिंग ड्रैग अटैक। बहुत ही बढ़िया अटैक है, टीएचएन की बेस्ट स्ट्रेटेजी है। तो इसमें आपको है, देखो मैंने इसमें लिए 4 आर्चर, 4 विजार्ड, 9 ड्रैग एंड सीसी ट्रूप्स एंड 1 किंग। मेरी क्वीन अपग्रेडिंग पे है। 1 किंग, 4 lightning spell and 1 freak spell and 1 CC freak spell। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसमें 3 एयर डिफेंस है, तो आपको उसमें से सबसे पहले एक एयर डिफेंस को पूरा डिस्ट्रॉय दूंगा। फिर जो दूसरा एयर डिफेंस है, इस पे दो लाइटनिंग स्पेल दूंगा। तो फिर बचता है यहाँ पे तीसरा एयर डिफेंस। तो जिस साइड से एयर डिफेंस है आप उसका तीसरा वाला, वो साइड से आप पूरा और अपना भी ट्रैक छोड़ दो, ताकि से मर जाएंगे। और जो आपका उसका जो तीसरा एयर डिफेंस है, दो साइड से, वो साइड में आप ड्रैग, सारे ड्रैग छोड़ दीजिए। जब आप सारे ड्रैग छोड़ देंगे दूसरा हो जाएगा। फिर आपको एयर अटैक करने के लिए ज़्यादा कोई नहीं, सिर्फ ये आर्चर टावर बचते हैं और विजार्ड टावर बचते हैं, जो कि ज़्यादा कुछ नहीं मारते हैं। और बॉम्ब टावर भी ग्राउंड अटैक करता है, तो उससे आपको बहुत एडवांटेज हो जाएगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि एलडी अटैक मारते जाइए। तो हाँ, जो आपको टावर भी मारने वाला आर्चर टावर भी है। अभी तो मारने वाला इसका टावर है और टावर भी है इसका, और आर्चर टावर भी है। 4 ड्रैग हो गया। और ये प्लेस पूरा क्रिस्टल हो जाएगा। देखिए क्रिस्टल ये इसका सेकंड अटैक एलडी अटैक। तो देखिए अभी उसी तरह से मारना है। तो सबसे पहले आप जो एक एयर डिफेंस पे ट्रूप्स खत्म होने के बाद आपको क्या करना है, जो एक एयर डिफेंस है उस पर 2 लाइटनिंग स्पेल कीजिए। जो 2 लाइटनिंग जो
दो एयर डिफेंस तो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे और बचा एक एयर डिफेंस। तो जिस साइड एयर डिफेंस है वो साइड से आप सारे ड्रैग छोड़ दीजिए। ये मतलब चालू हुआ है। और अगर आपको लग रहा है कि आपके ड्रैग को बहुत ही डैमेज हो रहा है तो एयर डिफेंस पे फटाक से एक फ्रीज स्पेल डाल जब तक वो फ्रीज हुआ है तब तक आपके ड्रैग बाकी के बिल्डिंग्स को मारे। बहुत ही आसानी से जा रहा है। और अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत कम है और उसको वॉल स्टेट में परेशानी जा रही है तो फटाक से उसको रेज कर दीजिए। दो ड्रैग वो आर्चर और मार आर्चर और जो बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी रजिस्टर हो गया है बेस, आपको भी पता है रिजल्ट अगर आपको आएगा। अभी भी हमारे पास तीन होते थे जल्दी क्लियर हो जाता। तो ये भी 3 स्टार हो चुका है, देखिए इससे तगड़ा देखता कभी भी। तो अगर आपको अटैक तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और